सब्जी का झरना है नीचे वाला, जो दशा माँ की मूर्तियाँ विसर्जन की है अभी 10 साल 2 दिन पूरे होने के बाद में माता जी का विसर्जन कीजिए। पानी चलता है जो ईशान आस्था केंद्र पूरा जग सजी है। पानी बहता हुआ इस तरफ पानी में जाता है, पहाड़ों का दृश्य।